नमस्कार गाइस, कैसे हैं आप। मैं रवि कुमार शाह आपका मेडिकल फैक्ट ऑफिशियल चैनल पे स्वागत करता हूं। सो गाइस, नाम कोल्ड डीएक्स है। ये काफ़ी अच्छा है खांसी के लिए खासकर। इसके अंदर गाइस क्या है, डेक्स्ट्रोमिथाफ्रेन हाइड्रोब्रोमाइड और एक्सटेंडेड रिलेसिस ओरल सस्पेंशन 30 mg 5 ml। सो गाइस, ये काफ़ी अच्छा है खांसी के लिए। आप एक बार डॉक्टर से, अगर ज़्यादा आपकी खांसी है तो डॉक्टर से सलाह लें। बाकी अगर आपको नॉर्मल है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा है खांसी के मामले में। ये आपको गैस मार्केट में मिल जाएगी। ये आपको मिल जाएगी गैस 160 या 106 रुपये, मतलब 100 रुपये के अराउंड में आपको मिल जाएगी, अराउंड फिगर में। सो गैस, नाम कोल्ड काफ़ी अच्छा है। 12 घंटे आपको डे और नाइट में यूज़ कर सकते हैं इसको, सुबह शाम, और काफ़ी अच्छा है। ये ऑरेंज फ्लेवर और बहुत सारे फ्लेवर मिल जाता है। लिन कौन बाकी आप इसका यूज़ जान सकते हैं कि खांसी के लिए है। सो गाइस, सब्सक्राइब माय चैनल, क्लिक द बेल आइकन। नाम कोल्ड काफ़ी बेटर है खांसी के लिए। गाइस, आप हमारे चैनल पे बने रहें और हमें सब्सक्राइब करें। थैंक यू गाइस, एंड सब्सक्राइब माय चैनल प्लीज़। गाइस, मुझे मोटिवेट करें ताकि मैं अच्छे से वीडियोस आपको बना के दे सकूं। आप हमारे चैनल पे करीब 10 से 15 हज़ार में वीडियो डालना चाहता हूँ गाइस, ताकि आप हमें सब्सक्राइब कर लें और आपको अच्छे से अच्छे वीडियोस मिलते रहें, मेडिकल फैक्ट ऑफिशियल वीडियोस मिलते रहें गाइस। सो गाइस, सब्सक्राइब माय चैनल, क्लिक द बेल आइकन। थैंक यू।